बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद असद सऊदी अरब से। आज के दोस्तों वीडियो ज़रा मुकम्मल देखिएगा जी। एक मोटिवेशनल वीडियो है। मोटिवेशनल इसमें यह है कि जो मैं यूट्यूब के ऊपर वीडियो अपलोड करता हूँ, जितने पैसे कमाता हूँ, ये मैं वॉशिंग मशीन उन पैसों से गिफ्ट दूंगा ऐसी बच्ची को जो कि मतलब इतनी ताकत नहीं रखते, मतलब ये चीज़ें ज़्यादा कीमती नहीं ख़रीदना चाहते। जो मेरे बस में होगा वो मैं चीज़ें, यूट्यूब की जो कमाई आती है, यूट्यूब की वीडियो से जो मुझे पैसे मिलते हैं, मैंने पिछले 2 महीने से पैसे यूट्यूब के नहीं निकलवाए। मेरी वीडियो आप देख सकते हैं, क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब के पैसे तो चलो नहीं निकलवा रहा, क्योंकि मुझे अच्छे खासे यानी पैसे कमा सकता हूँ। सऊदी अरब के अंदर मजदूरी करता हूँ, दिहाड़ी करता हूँ, अच्छे खासे मेरे महीने में पैसे मिल जाते हैं, जो कि मैं इतना मेरा ख़र्चा नहीं होता जितना मैं कमा लेता हूँ। अल्लाह का शुक्र है। तो मेरी फैमिली भी अच्छे तरीके से चल रही है। और ये वॉशिंग मशीन, चूँकि डबल वॉशिंग मशीन, एक तरफ सुखाने वाले कपड़े और ड्रायर यानी जिसको कहते हैं, और तरह वॉशिंग कपड़े करने वाली जो कि मैं मशीन इस तरह की पाकिस्तान से लेकर देने वाला हूँ, जो कि मैं इंशाल्लाह 2 वॉशिंग मशीन ऐसी लेकर दूँगा। ऐसी 2 बच्चे हैं जो कि मेरी नज़र में, जो कि मेरे बिल्कुल करीब हैं, अज़ीज़ हैं मेरे, समझें। मैं उनको ये गिफ्ट देना चाहता हूँ अपनी तरफ से। मैं बिल्कुल भी अपने जेब से कोई पैसा नहीं देने वाला। जितनी भी ये मेरी सरासर कमाई है, सारी की सारी मतलब वीडियोस की कमाई होगी। ये मैं सिर्फ वीडियो एक शॉप के ऊपर आकर बना रहा हूँ दमाम शहर के अंदर, यानी कि ऐसी वॉशिंग मशीन मैं पाकिस्तान से, यहाँ मेरा इलाका है गुजरांवाला का, वहाँ पर मैं गुजरांवाला के जो शॉप्स हैं, बड़ी बड़ी मार्केट हैं, मतलब उनमें से ऐसी शॉप के ऊपर देकर वॉशिंग मशीन लेकर दूंगा उनको। 2 वॉशिंग मशीन 2 बच्चियों को लेकर दूंगा इंशाल्लाह, जो कि मेरी मतलब कोई इसमें काविश नहीं है। मैं सिर्फ यूट्यूब के ऊपर वीडियो अपलोड करता हूं, और ये मतलब मैं किसी को गिफ्ट देना चाहता हूं। मुझे बहुत खुशी है कि मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर वीडियोस से पैसा कमाकर, यूट्यूब की वीडियो बनाकर उनसे पैसा कमाकर किसी को गिफ्ट दूंगा। ये मेरे लिए एक बड़ी खुशकिस्मती वाली बात होगी। आप यकीन नहीं करेंगे कि यार ये बंदा क्या बोल रहा है, लेकिन मुझे बड़ी यकीन जाने खुशी वाली बात है कि मेरे जज्बात नहीं आप समझ सकते जिस तरीके मैं यहाँ पर आकर वीडियो बना रहा हूँ। मेरा इस शॉप के ऊपर इतनी दूर आकर वीडियो बनाने का ये मकसद है, और आपको दिखाना था, बताना था कि ये वाली मतलब इस तरीके की वॉशिंग मशीन, जो कि मैं पहले 2-4 साल पहले मैं देख रहा था, काफ़ी महंगी थी और बहुत कम मिलती थी पाकिस्तान के अंदर डबल। अगर मैंने यहाँ से भेजनी होती थी अपने घर में, यानी कि डबल वॉशिंग मशीन, कपड़े भी धोने वाली, सुखाने वाले भी साथ ही, तो मैं यहाँ से ही 4 से 500 रियाल या 300 रियाल या 200 रियाल की ऐसी कुछ सस्ती लेकर मस्तामल तो अपने घर भेजता था। लेकिन अब मुझे बताया गया कि पाकिस्तान के अंदर से मिल सकती है, शहर गुजरांवाला से। तो मैंने इंशाल्लाह ये फ़ैसला किया है कि इस महीने भी जो पैसे आएंगे यूट्यूब के, जितने भी मतलब आते हैं मुझे, तो मैं उन पैसों से भाईजान उन बच्चियों को वॉशिंग मशीन लेकर दूंगा इंशाल्लाह। मेरी पूरी कोशिश होगी दोस्तों। ये मेरा वीडियो बनाकर आपको दिखाने का मकसद ये है कि अगर आप भी किसी कंट्री के अंदर रहते हैं या अपने मुल्क के अंदर रहते हैं, तो आप यूट्यूब के ऊपर वीडियोस अपलोड करके इस तरह अपनी मदद आप कर सकते हो, ना कि आप किसी के मोहताज हो सकते हो। देखें, आपके पास टच मोबाइल तो होगा, सिम उसके अंदर मौजूद होती है, पैकेज आपके पास मौजूद होता है, तो सिर्फ आप उसके ऊपर जस्ट एक वीडियो अपलोड करनी है, 2 मिनट की, 4 मिनट की, 5 मिनट की, 6 मिनट की, यूट्यूब के ऊपर। देखें, मैं यूट्यूब के ऊपर वीडियो भी अपलोड करता हूँ और साथ साथ मजदूरी भी करता हूँ यहाँ पर। मुझे यूट्यूब ये नहीं रोकता कि तुम दिन को मजदूरी क्यों करते हो, या मजदूरी वाले मुझे नहीं रोकते कि आप यूट्यूब का वीडियो अपलोड क्यों करते हो। मैं किसी के साथ काम करता हूँ, किसी को साथ दिहाड़ी पर, तो वो मेरी मजदूरी है, वो मेरी दिहाड़ी है, किसी के नीचे मैं काम करता हूँ। अगर मैं यूट्यूब के ऊपर वीडियो अपलोड करूँगा तो ये मेरा ज़ाती बिज़नेस होगा, अपना ज़ाती कारोबार होगा। मेरा ये समझाने का मकसद आपको ये है कि अगर आप दूसरी किसी कंट्री के अंदर रहते हैं, कोई भी काम जानते हैं, किसी चीज़ की भी आपको इन्फॉर्मेशन है, तो आप भी मेरी तरह ही इसी तरीके वीडियोस अपलोड करके आप अपनी नहीं तो किसी की नहीं तो अपनी मदद आप कर सकते हैं। मज़ीद दोस्तों इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं, वीडियोस देखना चाहते हैं हमारे चैनल के ऊपर सऊदी अरब या दमाम शहर से, तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, और चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। लेकिन इस बात की मुझे जितनी खुशी है, यकीन जाने कि अगर आप में भी इतनी हिम्मत है, तो अपने करीबी कोई आपका अज़ीज़ है तो उसकी ज़रूर मदद करें। जिस तरह का मैं देख रहा हूँ कि मेरे एक अज़ीज़ करीबी हैं, समझें, तो मैंने सोचा चलो मैं यूट्यूब के पैसे ही उनकी तरफ ऐसी चीज़ें ख़रीद कर दे देता हूँ उनको, जिनको ऐसी चीज़ों की ज़रूरत होगी। ये मेरा ये ख़्याल है, मेरा ये माइंड है। तो बाकी मुझ में बाकी हिम्मत जितनी भी होगी, मैं इंशाल्लाह ऐसे छोटे छोटे कामों में छोटी छोटी मदद करता रहूँगा। इंशाल्लाह मेरी ये पूरी कोशिश होगी। मेरा वीडियोस बनाकर आपको दिखाना और बताने का ये मकसद है कि आप भी ऐसे काम करो।
یہ نہیں کہ کچھ لوگ تو کہیں یار تنقید کریں گے کہ یار تم کر رہے ہو تو ٹھیک ہے خاموشی سے کام کرو ایسے جو کر رہے ہو، لیکن میرا یہ بتانے کا مقصد ہے کہ آپ کے اندر بھی ایسی چیزوں کا، ایسے کاموں کا شعور پیدا ہو۔ میرا یہ دکھانے کا مقصد یہ ہے، بتانے کا یہ مقصد ہے کہ اگر آپ بھی اتنی طاقت رکھتے ہیں، اتنی طاقت رکھتے ہیں تو آپ بھی ایسا کام ضرور کریں جو کہ آپ کی آخرت کے لیے بہتر ہو۔ میری یہ خواہش ہے کہ آپ ضرور ایسے کام ضرور کرتے ہوں گے۔ اگر سعودی عربیہ کے اندر رہتے ہیں، آپ کے کام کے حالات اچھے ہیں تو ضرور آپ بھی ایسے چھوٹے چھوٹے کام کریں نیکی والے، جو کہ آپ کو آخرت کے دن میں آپ کے کام آئیں۔ امید کروں گا یہ میری چھوٹی سی ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ تو دوستو یہاں پر فریزر بھی موجود ہیں اور اے سی بھی موجود ہیں اور واشنگ مشین بھی، اور یہاں پر ٹوٹلی سپر جرنل کی چیزیں موجود ہیں۔ یہ ریاض سعودی عربیہ کے اندر بھی ان کی شاپ موجود ہے، ایک برانچ موجود ہے، اور یہاں دمام شہر میں بھی یہ شاپ نئی اوپن ہوئی ہے سپر جرنل کی۔ ہر چیز مطلب موجود ہے یہاں پر۔ سپر جرنل کا اے سی سبلٹ بھی موجود ہے اور ونڈو اے سی بھی موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ کولر بھی موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرک گیس بھی، مطلب چولہے جو ہوتے ہیں بجلی والے چولہے وہ بھی موجود ہیں، اور فریزر، وہ سب کچھ یہاں پر اویلیبل ہے۔ یہ شاپ ہے شارع خزان دمام سعودی عربیہ۔ سپر جرنل کی ہر چیز یہاں پر اویلیبل ہے۔ باقی دوستو آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو کیسی لگی آپ کو ضرور ہمیں کمنٹ کر بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔